في الأراضين المهدي المنتظر أرواحنا وأرواح العالمين لترعى بمقدمه الفداء ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم إلى قيام يوم الدين صلاة وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين صلوات خداوند تبارک و تعالی کا ارشاد ہے اور تمہارا پالنے والا یہ کہتا ہے تم مجھے پکارو میں تمہارا جواب دوں گا اور وہ لوگ جو تکبر کے عالم میں میری عبادت سے روگردانی کرتے ہیں وہ عنقریب جہنم میں داخل کیے جائیں گے۔ اس سے پہلے گفتگو کا آغاز ہو، قبلہ و کعبہ ہمارے مولانا برادر عزیز اور ہمارے عزیز دوست ارشد الوی صاحب تشریف فرما ہیں، اور ان کی بزرگواری ہے کہ یہ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے تشریف لائیں، اور ان کی موجودگی میں لبکشائی بھی خلاف احترام ہے، لیکن انشاءاللہ یہ معاف فرمائیں گے۔ خدا سے دعا ہے کہ ان کے درجات کو بلند سے بلند فرمائے، دین اسلام کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے، اور یہاں کے مومنین کا محق ان سے فیض حاصل فرمائے۔ اب تک جو موضوعات بیان ہوئے اور جو اہم موضوع چل رہا تھا وہ یہ تھا کہ وہ لوگ کہ جن کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، کچھ بات ہوئی ایک پہلے گروہ سے متعلق کہ انسان ظلم نہ کرے، کچھ اس میں ظلم کی اقسام بیان ہوئیں، اور اگر اتنا کہہ دیا جائے کہ انسان ظلم نہ کرے تو یہ کافی ہے، لیکن بعض دفعہ ضرورت اس امر کی ہوتی ہے کہ معاشرے میں جہاں جہاں ظلم ہے اور جس کو ہم ظلم نہیں سمجھتے اس کو پوائنٹ آؤٹ کیا جائے اور بتایا جائے، لوگوں کو بیدار کیا جائے کہ یہ بھی ظلم ہے۔ انہی مظالم میں سے ایک ظلم ایسا بھی ہے کہ جو عام طور پہ گھروں میں ہوتا ہے، اور وہ ظلم کرنے والے اگر کچھ تعداد مردوں کی ہے ان کی، تو شاید ایک بڑی تعداد وہ ظلم کرنے والیاں خواتین ہیں۔ وہ کس صورت میں ہے کہ جس کی ایک مثال ہم بعض جگہ دیتے ہیں کہ اگر ایک لڑکی شادی ہو کے آ گئی اور اس کا جرم یہ ہے کہ وہ سب سے گھر کے بڑے لڑکے سے شادی ہو کے آ گئی، یعنی گھر کی بڑی بہو یا بالفاظ دیگر گھر کی سب سے بڑی بھابھی بن کے آ گئی، یہ اس کا ایک جرم ہے۔ ہمارے معاشرے میں اس کو 2-in-1 اور 3-in-1 تو کیا، بلکہ 1-in-1 وہ بیک وقت واشنگ مشین بھی ہے، وہ ڈش واشر بھی ہے، وہ کک بھی ہے، گرائنڈر بھی ہے، جوسر بھی ہے، مکسر بھی ہے، ہر چیز ہے وہ، اور اس جانب ہم توجہ نہیں کرتے کہ اسلام حتیٰ میاں بیوی کے رشتے کے درمیان بھی ایک طرف سے بیلنس کرتا ہے یہ کہہ کے شوہر سے کہ تم اس سے زبردستی کام نہیں لے سکتے، تو دوسری طرف بیوی سے یہ کہتا ہے کہ اگر تم کوئی عبادت کرنا چاہو تو بہترین عبادت یہ ہے کہ اپنے شوہر کا اور گھر کا کام انجام دو۔ یہاں مرد کو روکا ظلم کرنے سے، وہاں عورت کو روکا لاپرواہی سے، اور کہا کہ مستحب نمازیں پڑھنے سے بہتر یہ ہے کہ اپنے شوہر کی خدمت کرو، گھر کا کام کرو۔ حتیٰ ایک روایت میں امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اگر ایک عورت اپنے شوہر کو پانی پلائے تو یہ ایک سال رات کی عبادتوں اور دن کے روزوں سے افضل ہے۔ اور اس سے پہلے اس موضوع کو آگے بڑھایا جائے، قرآن کریم کے حفظ اور تلاوت اور مختلف موضوعات میں جو خدمت اس زمانے میں ایران میں ہوئی، اور اس خدمت کی وجہ سے جو تہمتیں ہم پہ لگتی تھیں کہ ہمارے یہاں حفظ نہیں ہوتا یا اس قسم کی چیزیں، وہ تہمتیں
दूर हुई और ख़ुदा ने लुत्फ़ करम इस सूरत में किया कि बाज़ बच्चे इस वक्त और उनकी तादाद अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ बहुत ज़्यादा है और इस काम की इब्तिदा की थी आगे मेहंदी तबातबाई ने, जहाँ तक हमारे जहन में तबातबाई के नाम से मशहूर हैं, और अपने बेटे को उन्होंने तरबियत किया मोहम्मद हुसैन तबातबाई को, और फिर उन्होंने एक सेंटर खोला और आज 4,000 से ज़्यादा वो बच्चों को हिफ्ज़ करा चुके हैं। उन्हीं में से 3 बच्चे और एक 2 बच्चे और एक बच्ची, जो बच्ची की उम्र 13 साल है, और जिस तरह से उसने हिफ्ज़ किया और उसका जो तरीक़ा है कि आप कोई आयत पूछें तो आयत का नंबर, सूरे का नंबर, सूरे में कितनी आयतें हैं, ये आयत सफ़े के सीधे हाथ की तरफ है या उल्टे हाथ की तरफ है, ऊपर है या नीचे है, ये आयत कहाँ पर है, फिर इससे पहले कौन सी आयत है, इसके बाद कौन सी आयत है, इसके 100 सफ़े के बाद कौन सी आयत है, इसके 50 सफ़े के बाद कौन सी आयत है, कि ये वो काम है कि ख़ास एक लुत्फ़ खुदा के तहत सिलसिला शुरू हुआ, और ये वो काम है कि इस वक्त पूरी दुनिया में सिवाए शियान अहले बैत अलैहिस्सलाम के और कहीं नहीं है। तो ये 2 बच्चे आए हुए हैं आज जुमे की नमाज़ में, शायद आप लोगों ने देखा हो, और ये बच्ची भी है, और यहाँ के मुंतज़मीन ने हमें बताया है कि बाद में जो इसके प्रोग्राम है उसमें 9:30 या 9:30 बजे, उसके बिल्कुल आसपास के 9:30 ही हमें बताया है कि जहाँ तक याद है कि 9:30 बजे इन बच्चों को दावत दी गई है, तो जो हज़रात बैठना चाहें वो बैठें और अपनी आँखों से खुदावन तबारक व ताला के उस लुत्फ़ व करम का नज़ारा करें। सलवात पढ़ें पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। लिहाजा ये भी एक जुल्म है कि जो बाज़ दफ़ा हमारे यहाँ होता है, मर्द ये समझता है कि औरत धोबीघाट है, ये जुल्म है, बल्कि मर्द को शुक्रगुजार होना चाहिए। अलबत्ता ख़वातीन भी ये सोचें कि जो मर्द सुबह से निकला हुआ है, बाज़ दफ़ा एक इख्तलाफ होता है, और एक खातून ने हमसे मशवरा किया, परेशान थी, तो मेन एतराज़ ख़वातीन का भी ये होता, उनका भी यही एतराज़ था कि ये हमें टाइम नहीं देते, ये जो हैं ये हमें टाइम नहीं देते। तो हमने उनसे कहा कि सुबह कितने बजे उठते हैं ये 6 बजे उठते हैं ये, और उसके बाद जाते हैं ये, अगर बस से जाते हैं तो बहुत खुशकिस्मत हैं, कम से कम वो रोड पकड़ के एक सुकून का सांस ले सकते हैं, अगर स्कूटर पे जाते हैं ये और गाड़ी में जाते हैं और वो भी कराची का ट्रैफिक, तो बहुत ही सख्त काम अंजाम देते हैं। वहाँ जाने के बाद 1,000 किस्म की मुश्किलात को ये देखते हैं, 6-7 बजे 8 बजे ये वापस आते हैं, या अगर 11 बजे दूसरी जॉब करके ओवरटाइम करके वापस आते हैं, तो ये ना समझें कि ये टाइम आपको नहीं दे रहे, बल्कि ये टाइम आप ही को दे रहे हैं। सिर्फ देखने का फ़र्क है कि हम ये नहीं समझ रहे कि अगर हम ना होते, बच्चे ना होते, हमारी आसाइश का ख्याल ना होता, तो ये शख्स सुबह निकल के रात 11 बजे इसकी कोई लाइफ नहीं रही, ना खाना ना पीना, अव्वल चाय आखिर चाय पहले चाय बाद में चाय। ये सोचना कि हम घर में हैं, 1,000 किस्म के डोमेस्टिकल प्रॉब्लम होते हैं, तो यहाँ एक जुमला कहते हैं कि सही है कि हमारे यहाँ लड़कियों के ऊपर जुल्म हो जाता है, ताने और इस किस्म की चीज़ें, लेकिन ये जहन में रखना चाहिए वो मर्द जो नौकरी कर रहे हैं वो भी किसी बहू से कम मजलूमियत में नहीं ज़िंदगी गुजार रहे होते। कभी उनको डांटा जाता है, कभी उनको धमकाया जाता है, कभी उनको चार्जशीट दी जाती है, कभी उनको शोकाज नोटिस दिया जाता है, कभी वहाँ पर पॉलिटिक्स चलती है, कभी उनको गिराया जाता है, कभी उनको उठाया जाता है, कभी उनके काम पे एतराज़ होता है, लेकिन ये मर्द गुजारा करता है कि मुझे जॉब करनी है, अगर छोड़ दिया तो बीवी बच्चों का क्या होगा। और उन प्रॉब्लम्स को कभी आके मर्द, शायद ही कोई ऐसा मर्द हो, हमें तो नहीं पता, कि अपने ऑफिशियल प्रॉब्लम्स को आके बीवी के सामने पेश करे और उसके मसाइब को बढ़ाए। लिहाजा ख़वातीन को भी ये सोचना चाहिए जो प्रॉब्लम्स हैं इनको ऐसन तरीके से बेशक डिस्कस किया जाए, लेकिन ये सोचा जाए कि जब अब शादी हो गई तो बिलाखिर एक हद तक गुजारा करना है। हाँ, जुल्म करने वालों को सोचना चाहिए, एक ज़बान भी हरकत में लाना किसी को तंग करने के लिए गुनाह है, लेकिन साथ में ये भी सोचना चाहिए जब ये मर्द अपने ऑफिशियल प्रॉब्लम नहीं बता रहा तो क्या ज़रूरी है कि मर्द के आते ही मैं बताना शुरू करूं कि अम्मा ने ये किया, बहन ने ये किया, बच्चों ने ये किया, ऐसा क्यों हो रहा है। अब ये मर्द जो है वो इधर से शिकायत सुनता है इनकी, वो कहते हैं तुम्हें बीवी ने खोल के पिला दिया, उधर से शिकायत सुनता है उनकी, तो कहते हैं तुम्हें जो है तुम बिल्कुल माँ के कब्जे में हो,
ये मर्द किसी के कब्जे में नहीं रहेगा, या इसकी शुगर लो हो जाएगी या हाई हो जाएगी, ब्लड प्रेशर लो होगा या हाई होगा, कब्र में चला जाएगा। हकीकत ये, लिहाजा मर्दों की सेहत ज्यादा खराब है आजकल टेंशन की वजह से। अब अगर कोई चाहे कि ये जिंदगी हमारी जो थोड़ी सी सासनंदों ने हराम की है, तो बाकी हम अपने ऊपर क्यों हराम कर रहे हैं इस मर्द को कब्र में भेज के। ये बिल्कुल एक ऐसी बात नहीं है कि खवातीन के अगेंस्ट जाए, बिल्कुल अखली सी बात हो रही है। अलबत्ता मर्द को भी ये नहीं सोचना चाहिए कि घर में बड़ा सुकून होता है, वो अपने हालात को, वाकयात को, अपने घर वालों की अखलाकी कैफियत को भी रियलाइज़ करे, और उसके बाद उससे उज़्रख़ाही भी करे अगर कर सकता है, और करनी चाहिए, कर तो सकता है, और मानना भी चाहिए, समझाना भी चाहिए, और अगर बिलफर्ज कुछ भी नहीं है तो ये भी जानना चाहिए कि दो तीन बच्चों को पालना भी कोई आम काम आसान नहीं है। गो के मर्द को गुस्सा आ सकता है औरत के गुस्सा आने के बाद, लेकिन कभी ठंडे दिल से सोचे कि वाकन एक औरत दो तीन बच्चों के साथ, साइकोलॉजिस्ट भी कहते हैं जब तक 15 साल के बच्चे सब ना हो जाएं, अलबत्ता हम तो कहते हैं 16-17 साल के ना हो जाएं, वो कहते हैं जब तक बच्चे 15 साल के हैं तो औरतें आमतौर पर डिप्रेशन का शिकार रहती हैं, और अगर इसका अंदाज़ा लगाना हो तो किसी दिन जौजा को भेजें, तीन बच्चों को खुद पाल के देखें, अंदाज़ा हो जाएगा कि वाकन बच्चों के साथ भी रहना आसान नहीं होता। मखसूसन इस आलम में कि कभी औरत का ब्लड प्रेशर हाई हो, कभी लो हो, एक की विलादत होने वाली हो, एक की हो चुकी हो, उसमें रात की नींद पूरी ना हो रही हो, दिन में काम करना पड़ता हो, और ऐसा घर का माहौल हो। अब ये जो हमने कहा कि जुल्म में खवातीन आगे आगे होती हैं, तो खवातीन ये तो समझती हैं कि जब हमें विलादत के अय्याम थे, बच्चे छोटे थे, रात को जागते थे, तो हमारा दिल नहीं चाहता सुबह काम करने का, तो ये तवक्को बहू से क्यों करती हैं। हमारे माशरे में जो मेन प्रॉब्लम है वो यही है कि अदालत नहीं है, अदालत नहीं है यानी जुल्म है, और जब जुल्म है तो बिलाखिर प्रॉब्लम्स हैं, और ये जो अदालत का सिलसिला है ना, ये ओ लेवल से हल होता है, ना ये कहीं स्विट्ज़रलैंड में जाके हल होता है। यहाँ हम एक मिसाल देते हैं, अगर ये सब कुछ हल होना होता तो एलिजबेथ में और डायना में इख्तलाफ ना होता, अगर ये ओ लेवल से हल होता, स्विट्ज़रलैंड से हल होता, तो इंदिरा गांधी में और मनिका में ना होता। ये सारे इख्तलाफात हल हो सकते हैं सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस से कि जैसा अपने लिए पसंद करो ऐसा दूसरे के लिए पसंद करो। हमें ये तो समझ में आता है कि बच्ची की अगर विलादत है तो उसको विटामिन की जरूरत है, आयरन की जरूरत है, आराम की जरूरत है, वजन नहीं उठाना चाहिए, नींद पूरी प्रॉपर वे में होनी चाहिए, बहू के लिए समझ में नहीं आता। ये बहू भी जानती है कि वालदैन के लिए अगर थोड़ी सी खिदमत कर लूं, हिल लूं, झुल लूं तो फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जब यही खिदमत किसी और की करनी होती है तो उस पर बीमारी याद आती है। वजह क्या है कि ना ये इबादत समझ के किसी की खिदमत करना चाहती है बच्ची, और ना बड़े जो हैं इबादत समझ के इन बच्चों की खिदमत करना चाहती हैं। ये जुल्म इस तरह से भी समझा जा सकता है कि एक आध जगह ऐसा केस हुआ है कि एक बच्चा मिसकैरेज हुआ, दूसरा हुआ, तीसरा हुआ, चौथा हुआ, औरत हमेशा के लिए बीमार हो गई। क्या घर का काम वाकई इतना ज़रूरी है? ये लोग जिनकी तवक्को थी कि हर वक्त घर में सफाई रहे, सुथराई रहे, और ये पकता रहे, वो पकता रहे, एक हमारी बेटी जा रही है तो बहू नाश्ता दे, ये बेटी यूनिवर्सिटी जा सकती है, नाश्ता नहीं पका सकती, ये लड़की कॉलेज जा सकती है, हमारी नाश्ता नहीं कर सकती, यहां बाज़ बुजुर्गान को उठना चाहिए कि बेटा यूनिवर्सिटी जाओ, बेशक शौक से जाओ, या भूखी जाओ या पका के जाओ। ये दूसरे की लड़की रात भर जागी है, तुमने आवाज नहीं सुनी थी बच्चे के गिरिए की, ये तुम्हें नहीं पता ब्लड प्रेशर हाई है लो है, तुम सारी फिजिक्स केमिस्ट्री समझ में आती है, बायोलॉजी ये नहीं समझ में आया। ये काम है खुद बुजुर्गान का, और इत्तफाक से ये चीज बैलेंस के साथ नहीं हो पाती। क्यों नहीं हो पाती? क्योंकि जो अपने लिए पसंद करते हैं दूसरे के लिए पसंद नहीं करते। मिसाल के तौर पे अपने लिए दामाद हम पसंद करते हैं कि जो मोती हो, फर्मा बरदार हो, घूमने जाए, घुमाने जाए, हमें भी ले जाए, बेटी को भी ले जाए, लेकिन अगर हमारा बेटा भी ऐसे ही अच्छा दामाद हो जाए तो कहते हैं तो घोल के पिला दिया। अलबत्ता सारे प्रॉब्लम आमतौर पर खवातीन की तरफ से हैं। अब यह इंसान एक मयार बना ले अच्छा दामाद कौन होता है, बस अल्लाह का शुक्र है हमारा दामाद अच्छा है, अच्छा दामाद कौन होता है, अल्लाह का शुक्र है हमारा बेटा भी बहुत अच्छा दामाद है, दामाद हमारा अच्छा है, लेकिन अगर ये तमाम सिफात इस हमारे बेटे में पाई जाएं तो उस वक्त इसको भी असफली हुआ है या काला जादू या घोल के पिलाया है, बिलाखिर कुछ ना कुछ हुआ है, क्योंकि हम ये चाहते हैं बेटा हमारा फर्मा बरदार रहे, दामाद हमारा फर्मा बरदार रहे।
ये बेटा सिर्फ हमारे ऊपर तवज्जो दे, अपनी बीवी पे तवज्जो ना दे, ये दामाद सिर्फ हमारी बेटी पे और हम पे तवज्जो दे, अपने माँ बाप पे ना दे, ये कानून नहीं हो सकता। एक डेफिनेशन बना लो, फिर अपने बेटे को दामाद को उसी पे चलाओ। अगर ऐसा बेटा अच्छा लगता है जो बीवी को निगलेक्ट करे, तो फिर ऐसा दामाद भी अच्छा है। लेकिन हमारा माशरा इस चीज़ के ऊपर ना चलता है, ना इसको पसंद करता है, और इत्तफाक से ना इन मौजूआत के ऊपर आमतौर पर डिस्कस किया जाता है। ये तमाम अकसाम या मौजू को फैलाना मकसूद है, ये फ़क्त पॉइंट आउट करना है कि ये सब चीज़ें जुल्म में शामिल हैं। और हम बहुत सारी जगह जुल्म करते हैं और बाद में मुतमईन हो जाते हैं, हमने कभी तो किसी पर जुल्म ही नहीं किया, नहीं आपने सिवाय जुल्म के कभी कुछ और किया ही नहीं है। सलवात पढ़ने पर मोहम्मद वाले एक मौजू जो खुद बहुत तवील मौजू है, लेकिन उसको मुख्तसर सा करे गुजर जाएंगे। पिछले माह रमजान में एक जगह यह था कि वो गुनाह जो जबान से अंजाम दिए जाते हैं, आज़ाओ जवारे में सबसे अहम उज्व के जिससे बड़ी तादाद में गुनाह अंजाम दिए जाते हैं, वो है जबान, जबान शरीफ की छोटी सी जबान जितने फितने नुकसानात और बड़े गुनाह जबान से होते हैं, इतना किसी उज्व से नहीं होते। और दुआ के अंदर बहुत बड़ा दखल है जबान के पाक होने का। जबान के पाक होने से क्या मुराद, वो निजासत का तो मसला बयान हो गया कि नजिस ना हो, लेकिन यहाँ पे ये भी मुराद है कि जबान जो है वो इन चीज़ों में इस्तेमाल ना हो। अलबत्ता उन शरायत को इंसान जानता हो कि बाज़ जगह गीबत नहीं है। मिसाल के तौर पे जगह बच्चे बैठे थे और चंद ऐसे मुसलमान जो दुश्मना ले अहले बैत, उनकी बात हो रही थी, साहब बोले गीबत ना करें मस्जिद में, जबकि उन्हें नहीं पता कि इन लोगों की गीबत नहीं है, जो दुश्मना ने अहले बैत है इनकी गीबत नहीं है। लिहाजा जब इंसान गीबत तोहमत या इन चीज़ों के बारे में गुफ्तगू करे, तो इसको इसकी हद हदूद भी पता होनी चाहिए कि कहाँ पर गीबत है कहाँ पर नहीं है। सद्दाम जो है कातिल है, यानी इसका मतलब गीबत कर दी इसे मेम्बर से बैठ के, ये जाले में इसकी असल गीबत नहीं है। ये मौजू जो है इस वक्त बयान नहीं हो सकता, वरना यह जबानी का मौजू जो है तवील हो जाएगा, कि जबान के गुनाह से इंसान पाक हो। अब जो जबान के गुनाह है उसमें से बेतुका मजाक, कि वो बयान हो गया कि सब कुछ मजाक था, लेकिन खुदा ने वो सब कुछ सीरियस लिया, हिसाब किताब में आ गया। ये मजाक बाज दफा इबादत है, लेकिन जहां तौहीद तो जहां तौहीन की तरफ बढ़ा वो गुनाह हो गया। इसी में तंज है, इसी में मजाक बनाना है, इसी में किसी की तौहीन है, इसी में गीबत है, इसी में तोहमत है और झूठ है, फितना गरी है, लड़ाना है, हज़ार किस्म की चीज़ें ज़बान से हो सकती हैं। और बुज़ुर्गान बयान फरमाते हैं कि दुआ के लिए अहम तरीन चीज़, जो मुख्तसर तरीन अल्फाज में कुछ ने बयान फरमाई, लुक्मा हलाल और सिद्क मकाल, कि लुक्मा हलाल हो यानी जो हम खा रहे हैं वो हलाल हो, और ज़बान हमारी साफ हो। ये दो चीज़ें शायद बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल हैं, और इत्तफाक से कत्ल, कोई और गुनाह, मारना पीटना ये इतना नहीं हो पाता। सबसे ज़्यादा जो आसानी से गुनाह होता है वो होता भी ज़बान से, और सबसे ज़्यादा जो गुनाह होता है वो भी ज़बान से होता है। सबसे ज़्यादा जो ख़तरनाक गुनाह हैं वो भी किससे हैं, इसी ज़बान से हैं। हम कितनों की शादियों को रुकवा सकते हैं, टांग के ज़रिए से नहीं रुकवा सकते कि जाकर उसे मारें लंगड़ा कर दें, हाथ के ज़रिए से नहीं रुकवा सकते कि उसका जाके मुंह टेढ़ा कर दें, लेकिन ज़बान के ज़रिए से बहुत लोगों की रुकवा सकते हैं। कम से कम तरीका क्या है, अच्छा वहाँ गए आप लोग और एक दफ़ा मुस्कुरा के देख लें किस्सा ख़त्म हो गया, आखिर में क्या हमने तो कभी किसी के साथ कुछ नहीं किया। ये नादानी है, कभी कुछ नहीं किया, ये एक मुस्कुराहट, ये आँखों की एक हरकत, सब कुछ काम हो गया। अच्छे खासे आदमी को शक में डाल देगा, पता नहीं इस लड़की में क्या ऐब है। और आखिर में इंसान दुआएं कर रहा है कि हम तो इतने पाको पाकीज़ा हैं, हमने कभी किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया, हमने ज़ुबान से कुछ कहा, हमने तो कुछ भी नहीं कहा, हमने तो वह मुस्कुरा के हल्का सा चेहरा अपना बनाया था, ये कैफियत ना हो। लिहाजा ज़बान का पाक रखना, और ये बयान हो चुका कि ये मौजू बहुत ज़्यादा तवील है और इसके ऊपर ख़ुद मुताले की ज़रूरत है। और ज़बान का मौजू जो है ख़ुद दाखिल हो जाता है किसमें, ज़ुल्म में दाखिल हो जाता है, क्योंकि ज़बान से जितने गुनाह हैं वो ख़ुद जुल्म का मिज़दाक़ है। लेकिन इसको अलग से यूँ बयान किया कि ताकि एक बहुत ज़्यादा वाज़े हो जाए कि ज़बान का इंसान ज़्यादा ख्याल रखे। इसी में एक ऐसा गुनाह भी हो सकता है कि इंसान सख्ती से बात करे, लोगों की तौहीन करे, और ये ऐसी चीज़ है कि बहुत ज़्यादा आम है और तकरीबन एक बड़ी तादाद इसमें गिरफ्तार है। कि मिसाल के तौर पर बात करते में यहाँ कौनी लगी, कौनी यहाँ पर हमारी लगी, दर्द हमें यहाँ पर हुआ, झाड़ दिया सामने वाले को, ये एक आम सी चीज़ है।
लिहाजा घरों में भी आमतौर पर यही होता है कि गिरी हमारे हाथ से चीज, बच्चे शोर मचा रहे थे, पिटाई उनकी लग गई, जबकि ना उनके शोर की वाइब्रेशन से चीज़ गिरी है, ना ये चोट उनके शोर की वजह से लगी है। और आम तौर पे दुकानों में, ऑफिस में आप यही देखें कि यहाँ हाथ टकराया, यहाँ पे कोनी लगी, दर्द हुआ, वहाँ पे किसी और को झाड़ दिया, उसकी तोहिन कर दी। और ये सारी वो चीज़ें हैं कि ज़बान का इसमें बहुत दखल है। लिहाजा इंसान सबसे ज़्यादा जो अहमियत दे वो इस चीज़ को दे कि सिर्फ वो डीलिंग रखे कि जिसकी वो खुद ख्वाहिश करता हो और जिसको वो खुद सही समझता हो। और ये जुमला भी उसी रिवायत से निकला कि जो रसूल खुदा की है कि जो अपने लिए पसंद करो वो दूसरे के लिए पसंद करो। एक और चीज़ कि जिसकी जानिब तवज्जो शायद ना गई हो कि रिवायतों में बयान हुआ कि ऐसा शख्स के जो कर्ज दे, ना किसी को गवाह बनाए और ना लिखे, और बाद में इसके साथ अगर धोखा हो जाए तो रिवायतों में बयान हुआ कि अब इसकी दुआ कबूल नहीं है। मसलन अगर उसके खिलाफ कोई दुआ करता है, ऐसा नहीं कबूल नहीं है। यानी यहाँ पर पहला सवाल ये होगा, जब तुम्हें एक चीज़ बताई गई थी कुरान में भी तवील आयत एक यही है, वह ऐज़ा तदायन तो बेदैन अजल मुसम्मा फ़क्तबू हो, अगर किसी को कर्ज देते हो तो उसको लिख लो या शाहिद करार दो, कुछ लोगों को गवाह बनाओ। छोटा मोटा कर्ज के जिसका दुख हम सह सकते हैं वो तो अलग बात है, लेकिन जब लाखों का केस हो तो उसके बाद सवाल यही होगा कि जब तुम्हें लिखने का हुक्म था, जब तुम्हें गवाह बनाने का हुक्म था तो तुमने क्यों नहीं बनाया। लिहाजा अगर गवाह न बनाने के बाद कोई प्रॉब्लम हो तो रिवायतों में बयान हुआ है कि इसकी दुआ कबूल नहीं होती। एक और शख्स के जिसकी दुआ कबूल नहीं होती वो है रियाकार। रियाकारी का मसला भी जो है इल्म अखलाक में जो उलमा ने बयान किया बहुत ज्यादा डेलिकेट है कि एक दफा वो रियाकारी हो जाता है, एक दफा रियाकारी से बचना खुद शैतानी काम हो जाता है। मिसाल के तौर पे रात हो गई, एक दो दोस्त जाग रहे हैं, नमाज शब का टाइम हो गया, अब अगर हम हमेशा नमाज पढ़ते हैं तो शैतान क्या बहकाएगा, आज नमाज ना पढ़ना, लोग तुम्हें रियाकार समझेंगे। यानी रियाकारी से बचने के जरिए से शैतान ने हमें इबादत खुदा से रोक दिया। क्या जहन में डाला, अगर तुम इबादत करोगे तो लोग तुम्हें रियाकार समझेंगे। रियाकारी क्या चीज है कि ये हमारे और खुदा के दरमियान है, कि ये हमें पता है कि हम ये काम क्यों कर रहे हैं, आया दिखाने के लिए कर रहे हैं, आया कोई गर्ज से कर रहे हैं, ये सिर्फ हम जानते हैं। अगर दूसरा हमें रियाकार समझ रहा है उसकी हमारी ड्यूटी नहीं है, अब वो सुएजन कर रहा है वो जाने और खुदा जाने। अब अगर इस चीज को हमने मजबूत होने दिया तो मुमकिन एक जमाना आए कि हर इबादत से हम दूर हो जाएं, कि लोग सोचेंगे रियाकारी कर रहे हैं। ये शैतान का खुद हरबा है, और शायद आपने महसूस किया हो कि दूसरे के सामने कभी इंसान अपने दिल से भी चाह रहा हो कि नमाज पढ़े तो शैतान फौरन बहकाता है कि ये इस पर समझेंगे रियाकारी, इस पर ना पढ़ो तो बेहतर। अलबत्ता माह रमजान में एक चीज जहन में रखनी चाहिए कि अगर मेहमान इंतजार कर रहा है, कोई रोजे पर इंतजार कर रहा है, यानी खाने के लिए इफ्तार के लिए इंतजार कर रहा है, तो उस वक्त अव्वल वक्त में नमाज बेहतर नहीं है, बल्कि पहले रोज़ा खोला जाए। ये ना हो कि टेबल सजी हुई है, मेहमान बैठे हैं, अभी हम आए नमाज़ पढ़ के, माँ नमाज़ पढ़ने का ये पहली ये गलती, फिर जहन में आया कि अज़ान और अकामत भी पढ़ने, जब अल्लाह की इबादत कर रहे हैं, अज़ान भी दी अकामत भी दी, उसके बाद अच्छी दुआएँ भी पढ़ी, सजदा भी तवील कर लिया, ताखीबाज भी पढ़ ली। ये काम इस्लाम में पसंदीदा नहीं है कि मेहमान बैठा है खाने के लिए, या हत्ता अगर घर के भी और लोग हैं और महसूस कर रहे हैं कि ये इस वक्त अच्छा नहीं महसूस कर रहे और हमारे बगैर एक खास चीज़ बनी है, नहीं खा रहे हैं, तो ऐसे में अगर ये सबके सब अव्वल वक्त में नमाज़ पढ़ने फब या, लेकिन इनमें बच्चे भी हैं और बच्चों के लिए बेहतर यही है कि उनका ख्याल किया जाए ताकि इबादत खुदा उनके लिए आसान रहे। ऐसा ना हो कि इबादत खुदा से वो घबराने लगें। अब अगर बच्चे जो हैं वो चाह रहे हैं कि हम उनके साथ ही खाएँ, तो क्या ऐसा नहीं हो सकता कि हम खा भी लें और अव्वल वक्त में नमाज भी हो जाए? ख़त्म हो सकता है, उनके साथ खाया क्या अव्वल वक्त 2 मिनट में ख़त्म होता है, कम से कम 10 मिनट तक 20 मिनट तक रहता है, इंसान खाए और उसके बाद जाए नमाज़ पढ़े। अगर अब भी उनका इसरार है तो अव्वल वक्त की नमाज़ पढ़े। अव्वल वक्त की नमाज़ वाजिब वाजिब कितनी देर में होगी? 2 मिनट में होगी, वापस आके दोबारा शामिल हो जाए। यही काम कर सकता है हत्ता मेहमानों को अटेंड करने के बावजूद कि उनके साथ खाया पिया, उसके बाद उनको बिठाया, चाय आ रही है, मैं अभी आया, फौरन गए बगैर अजान अकामत के वाजिब सी नमाज़ पढ़ी, अगर वो फील कर रहे हैं। लेकिन अगर वो कह रहे हैं कि नहीं आप ईजी रहिए, आराम तवील नमाज़ पढ़ लीजिए, एक मगरिब की इशाएँ कोई हर्ज नहीं है, जैसे कि ये डिपेंड करता है कौन सा मेहमान है, किस अखलाक का मेहमान है, इसको आया बुरा समझ रहा है कि नहीं समझ रहा, इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए। बच्चों के लिए जब ये बात आई गई, मखसूसन ख़वातीन इस बात को जहन में रखें, अलबत्ता फ़िक़ी मसला नहीं है, फ़िक़ में इतना है
कि रिवायतों में बयान हुआ कि बच्चों की सहरी का, बल्कि सबकी सहरी का अहतमाम इंसान करे और ज़रूर सहरी खाए, लेकिन बच्चों के लिए चंद चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए कि जब उनको इबादत खुदा के लिए तैयार हम कर रहे हैं तो मिसाल के तौर पर रात को बहुत ज़्यादा चिकनी चीज़ें, बहुत ज़्यादा मिर्चे वाली चीज़ें, अलबत्त रिवायत की नहीं हैं चीज़ें, लेकिन एक हिसाब से कह सकते हैं कि तालीमात इस्लामियों किस हिसाब से, कि बच्चे के लिए इबादत मुश्किल ना हो जाए। हमने उसको मिर्चों वाली चीज़ें खिलाईं, क्या हुआ नतीजा, 10 बजे से उसको प्यास लगने लगी, 10 बजे से उसकी कैफियत बिगड़ गई। बच्चों के लिए इंसान कोशिश करे कि लाइट चीज़ें हों, कम मिर्च मसाले की चीज़ें हों, कोशिश की जाए कि बच्चों को दही दिया जाए जिससे प्यास की शिद्दत कम हो, कोशिश की जाए कि खुद ज़्यादा काम करें, बच्चों के काम को कम कर दें, क्योंकि ये बच्चे कहीं ऐसा ना हो कि इबादत खुदा से बागी हो जाएं। आम दिनों में बच्चों से काम लें, माह रमज़ान में कम लें, आम दिनों में काम लें, बेटियों से भी लें, माह रमज़ान में कम लें, कि ये इस वक्त स्कूल भी जाती हैं, इनके लिए इबादत खुदा सख्त ना हो जाए। ये एक चीज़ ख्याल रखने की है। सलावात पढ़ने पर मोहम्मद वाले, एक और अहम चीज़ कि जिसका ज़िक्र ज़िमनन हो चुका है और उसको अलग से रिवायतों में और ख़ास बयान किया है, वो है सख्त दिली। यह सख्त दिली क्या मेयार इंसान खुद समझता है, ना सख्ती अपने घर वालों पे करे, ना आल औलाद पे करे, और दूसरों के मसाइल पे भी अपने दिल को सख्त ना करे, शकी ना हो जाए। और इसका एक तरीका जो हो सकता है, और अखलाक की अक्सर चीज़ों का जैसा कि पहले बयान हुआ कि वो वाहिद तरीक़ा, एक तो यह है कि इंसान खुदा से मदद मांगे, और एक तरीका जो प्रैक्टिकली है वो ये है कि इंसान खुद प्रैक्टिस करे। जब हम किसी को परेशान देखें, परेशानी नहीं उसकी दूर कर सकते, मेरे मिसाल के तौर पे हमारे इख्तियार में नहीं है, लेकिन कम से कम इतना ज़रूर कर सकते हैं कि उसके लिए कोई मन्नत मान लें। मन्नत ज़ाहिर है कोई हमेशा कोई देख की नहीं होती, हमारे यहाँ मन्नत और देख करीब करीब हैं, जबकि मन्नत यह भी हो सकती है कि 10 सलावात पढ़ूँगा, या अल्लाह अगर इसकी मुश्किल हल हो गई तो मुझ पर लाजिम है कि मैं 10 सलावात पढ़ूंगा, ये मन्नत हो गई। किसके लिए? एक मोमिन की मुश्किल थी, उसको परेशान देखा, 10 सलावात मान लिए, 100 सलावात मान लिए, 2 रकत नमाज मान ली, तदरीजन हमारा दिल नर्म हो जाएगा और हर किसी की मुश्किल हमारे लिए बहुत बड़ी मुश्किल हो जाएगी और हम उसके लिए दुआ करेंगे। और जब इंसान किसी के लिए दुआ करता है तो रिवायतों में बयान हुआ कि खुदा मलाइका को खल्क करता है जो उसके लिए दुआ करते हैं। लेकिन अगर हम हर किसी की खबर को सुने और सुने के बाद अनसुनी कर दें, तदरीजन हमारे दिल को इस चीज़ की प्रैक्टिस होती चली जाएगी, सख्त होता चला जाएगा। जितना जितना सख्त होगा उसका एक आसार वज़ी ये होगा कि जब हम दुआ करेंगे तो खुदा की जानिब से इस्तिजाबत नहीं होगी। और ये जो आदम कबूलियत है किस वजह से? क्योंकि हमने अपना दिल खुदा के बंदगान के लिए सख्त कर दिया है। और जितना जितना हम अपना दिल नर्म करते चले जाएंगे, खुदावन तबारक व ताला की तरफ से दुआएं जल्दी, खुदावन तबारक व ताला की बारगाह में दुआएं जल्दी कबूल होंगी। और ये असर है उसका, यानी ये आसार वज़ीय किस चीज़ के? कि हम खुदा के बंदों के ऊपर अपने दिल को नर्म कर चुके हैं। और ये बयान हुआ कि नर्म या सख्त होना, या हत्ता अखलाक, उल्म अखलाक में और चीज़ें आती हैं, मिसाल के तौर पर बुख्ल है, डर है, कि ये बुरी सिफात हैं। उलमा बयान करते हैं इसका एक इलाज मेन तो यही है कि इंसान खुदा से तलब करे, लेकिन प्रैक्टिकली जो काम है वो क्या है कि इंसान खुदा की राह में पैसा दे। उसे पता है कि मैं खुदा के लिए माल नहीं निकाल पाता, एक दफ़ा पैसा दे, 2 दफ़ा पैसा दे, तदरीजन वो खुदा की राह में माल निकालने लगेगा। पहली दफ़ा उसके लिए जो मुश्किल हुई थी देने में, दूसरी दफ़ा कम हो जाएगी, तीसरी दफ़ा और कम हो जाएगी, चौथी दफ़ा और कम हो जाएगी, बाद में मुमकिन है कि ऐसा ज़माना आए कि वो लोगों को ढूंढे कोई परेशान है जिसको मैं जाके कुछ दूं। एक चीज़ के जिससे शैतान बहकाता है, और ये बहुत लोगों के साथ होता है कि भाई हमने 10 लोगों को दिया, अब तो और लोग भी आने लगे। अब यहाँ से शैतान बहकाता है, देखा देने का नतीजा कितने लोग आने लगे। और रिवायतों में बयान हुआ वमिन नअमिल्लाह हवा इजुन्नास इलैकुम, और खुदा की नेमतों में से एक नेमत यह है कि खुदा के बंदे तुम्हारे पास अपनी हाजतें लेके आए, कि जिससे हम भागते हैं, जबकि शुक्र की जगह है कि या अल्लाह तूने हमें ऐसा बनाया कि लोग अपनी हाजतें हमारे पास लेके आ रहे हैं।
अब यहां इंसान बजाय परेशान होने के खुदा से दुआ मांगे कि अल्लाह में 10,000 बांटे थे, अब ये 20 लोग आ गए, मुझे 20 और दे दे, बजाय ऐसे कहने के इन 10 को भगा दे। यानी ये भी तो हो सकता है कि पिछले साल तूने मुझे पिछले साल 10 दिए, मैंने 10 को दिए, अब इस दफा 20 लोग आ गए, तू मुझे 20 दे दे, बल्कि 40 दे दे। पहले मैंने 1,000 दिए पिछली ईद पे चंद मोमिनीन को, इस दफा तू मुझे 40 दे दे, मैं 10 को या तो 4-4 दे दूं, या 40 को 1-1 दे दूं, या 20 को 2-2 दे दूं, ये भी तो हो सकता है। लेकिन आम तौर पे हम अपने लिए भी एक नेगेटिव चीज को पसंद करते हैं कि अल्लाह इनसे छुटकारा दे, अल्लाह छुटकारा दे, यानी कि पैसे ना दे। यह जहन में यह आता है कि अगर इतनों को देना शुरू किया कम हो जाएगा, यह भी तो जहन में आ सकता है कि या अल्लाह मैं इनको इतना दे रहा हूं, तू मुझे इससे ज्यादा दे। और यह रिवायतों में बयान हुआ कि जिस वक्त इंसान देता है मुतमईन हो जाए कि इससे ज्यादा उसके पास आता है, लेकिन इसको जहन में रखे कि इसराफ अलग चीज है और खुदा की राह में देना अलग चीज है। खुदा की राह में देना अलग चीज है, पैसे को बर्बाद करना अलग चीज है, अखलाक अच्छा होना अलग चीज है, बेवकूफी की बातें, ऊट पटांग बातें, बेतुका मजाक करना लोगों से जिसके पास उसकी तोहीन हो, ये अलग चीज है। किसी से ज्यादा उल्टा सीधा मजाक किया, पता चला उसने झाड़ दिया, आखिर में कह रहे हैं या अल्लाह मेरा इतना अच्छा अखलाक था, इसने तोहीन कर दी। नहीं, अच्छा अखलाक नहीं था, कुछ बेवकूफी भी साथ में शामिल थी, ये मिक्सर था बेवकूफी और अखलाक का, बल्कि इसमें बेवकूफी गालिब थी। और इस्लाम जहां पे अखलाक अच्छा होने का कहता है, मैं ये भी कहता है कि ज्यादा किसी से और जिससे भी इंसान मजाक करे बात करे, उसकी हद व हदूद को, कैफियत को, शख्सियत को, उसके मकाम को देख के उसकी मुनासिबत से मजाक करे। मुमकिन है कि आदमी अहल ना हो कि उससे मजाक किया जाए। अब हमने जब तशखीस नहीं दी सही और इसने पलट के हमसे कुछ उल्टी बात कर दी, तो ये खुद हमारी गलती है कि इससे क्यों किया मजाक। लेकिन अच्छे अखलाक का माना ये नहीं है कि हमेशा मजाक ही किया जाए, अच्छे अखलाक का माना ये कि एहतराम से पेश आए, खंदा पेशानी से पेश आए, उसका एहतराम करें, यह काफी है। सलवात पढ़ें पर मोहम्मद वाले। अब वो मौजूआत, क्योंकि अब इंशाल्लाह इसको जल्द से जल्द ख़त्म करना है, कि जिनकी दुआएं कबूल होती हैं। पहले मरहले में वो लोग बयान हुए कि जिनकी दुआएं कबूल नहीं होती, और उससे खुद ब खुद एक माना निकल आई है और वो तफसील से बयान हो चुका है कि जब ऐसे नहीं होंगे तो दुआएं कबूल होंगी। मसलन ज़ालिम हाकिम की कबूल नहीं होती, तो इसका मतलब है कि आदिल हाकिम की कबूल होती है। लिहाजा कुछ मौजूआत जो इसमें हैं और लिख के इसी वजह से लेके आए, कोई रह ना जाए ऐसा मौजू कि जो शायद अहमियत के हामिल हो और जिक्र उसका रह जाए। लिहाजा पहला शख्स के जिसकी दुआ कबूल होती है, अलबत्ता पहले से मुराद कोई रिवायतों में तरतीब बयान नहीं हुई है, जो हमने लिखा है वो है आदिल हाकिम। क्योंकि आदिल हाकिम होना बिला शक एक मुश्किल तरीन चीज है, बिला शक एक मुश्किल तरीन चीज है। अगर हम आप भी कोई हाकिम के खानदान में पैदा हो जाते तो ज्यादा इम्कानात यही हैं कि जुल्म हमारे लिए बिल्कुल एक नॉर्मल सी चीज बन चुका होता। लेकिन उस बादशाह के घर में एक ऐसा आदमी जो गरीबों की मुश्किल को समझता हो ऐसा पैदा हो जाए और अपने ऊपर कंट्रोल करे, जुल्म से बचे, बिला शक ये उन लोगों में से है कि जिसका मकाम बहुत बुलंद है। हम तो किसी को कत्ल कर नहीं सकते, गुस्सा कंट्रोल कर लिया, कमाल नहीं है। बाज़ जगह मिसाल देते हैं कि खिड़की के नीचे से गुजरे, किसी ने कुछ फेंक दिया, अगर ऊपर निगाह उठा के देखी पता चला कोई दुबला पतला सा बेचारा कमज़ोर सा आदमी है तो ज़ोर से चीखे, पता चला कि चीख किसके लिए थी। बकौल अखबार उस्ताद के कि ये सारा गुस्सा अलामत है तकब्बुर की, कि जैसे ही हमने अपनी किबरियाई का एहसास किया हमें तकब्बुर हुआ कि इसके ऊपर तो गालिब हो सकते हैं, तो वो करते चले गए, वो नरम होता चला गया, मकरते चले गए। इसके बरक्स पता चला कि एकदम से वो हटा खिड़की से, पता चला वो नौकर था, एकदम से 6 फिट का आदमी आया, क्या है, पता चला बैठना शुरू हो गया हमारा गुस्सा। तो ये जो अलामत है कोई हिल्म की नहीं है, ये उसका 6 फिट का कद देखा, उसकी अकड़ देखी, उसने एक आवाज लगाई, क्या है। तो ये हमने ऐसा नहीं किया कि खुदा की खातिर जो है अपने आप को झुका लिया और हमने कहा कि बंदगान खुदा को माफ कर देना चाहिए, इसकी आवाज ने हमें दबाया है। पजीरों ने साइड दिया कराची में और इंसान ने सब्र किया तो कमाल नहीं है। हम पजीरों में बैठे हैं, रिक्शे वाले ने साइड दिया और फिर हम ना उतर के जाएं और उसको ना मारें, कमाल ये है।
एक हमारे दोस्त खुद उन्होंने बयान किया और इसको हम बाज जगह बयान भी करते हैं, अच्छा वो है। खुद उन्होंने कहा मुझे बड़ा गुस्सा आया जब कल मैं वेटर के गया तो वो नज़दीक था कि मैं उसको मारता, क्योंकि जब वो प्लेट लाया है नहारी की तो इधर उधर हुई भी थी अलबत्ता किसी अच्छे होटल में। और खुद शिकायत भी ये थी कि मेरा गुस्सा कंट्रोल हो जाए। मैंने कहा कि ये प्लेट में जो इधर उधर नहारी हो गई थी, अगर ये सारी नहारी जो है किसी जर्नल साहब के जरिए से आपके ऊपर गिर जाती तो कितना गुस्सा आता। मुमकिन है मुझसे कैश करने की कोशिश करते कि हमेशा उस जनरल से मिलते कि मैं वही हूं जिस पे नहारी गिरी थी आपसे। हकीकत यह है, अब अगर जनरल के सामने में गुस्सा नहीं आया तो खुदा की वजह से नहीं आया, वो जनरल का हमने देखा तो गुस्सा होगा भी तो क्या होगा, तो मार भी सकता है, पीट भी सकता है, अभी नहारी गिरी है बस कड़ाई गोश भी गिरा सकता है। लेकिन जहां हमने देखा कि गरीब आदमी है, परेशान आदमी है, तो हम अकड़ना शुरू करते हैं। दुकानों पर जाएं तो चीज को जहन में रखें, और बाज़ दफा खुद हम इस चीज को महसूस कर चुके, लिहाजा इसको हम अर्ज कर रहे हैं। और एक आध दफ़ा शायद हमसे भी गलती हो चुकी हो, और इसका मैं एहसास कब हुआ, एक दफ़ा हम जूस की दुकान पे गए अपने दोस्त के साथ, तो वो जो काम करने वाला था वो सुन नहीं रहा था। तो हमारे एक दोस्त हैं बहुत अच्छे बहुत मोमिन, लेकिन गुस्से में फ़ौरन बाहर आ गए। तो उस दिन मुझे एहसास हुआ कि उसके बाद जूस का जो उनके हम लोग बाकायदगी से वहाँ जाते थे ईरान में, तो वो नाराज़ हुआ उसके ऊपर। तो उसे मुझे एहसास हुआ कि अगर ये ज़रा सा इसने लेट कर दिया, हम बाहर निकल गए, इसको जॉब से निकाला जा सकता था। हम अपना टाइम जो है आधा आधा घंटा पौना पौना घंटा बातों में ज़ाया कर देते, एक बंदे खुदा ने हमारी बात नहीं सुनी, हम दुकान से गुस्से के आलम में निकले, मुमकिन है कि इसको इस काम की वजह से इसका मालिक निकाल दे और उसके घर वाले परेशान हो जाएं। क्या हम सेकंडों का हिसाब करने वाले, हम तो घंटों ज़ाया कर देते हैं मसलन। उसके बाद इत्तफाक से कई जगह हुआ और कई लोगों को चीज़ बताई, आप भी जहन में रखें। मिसाल के तौर पे एक दफ़ा हम एक तंदूर पे गए और बिलाखिर तंदूर वाला एक रोटी लगा रहा है, हमने कहा तो ऐसा लग रहा है कि सीख रहा है, ये हमें सीख सीख के बना के देगा आज। गुस्सा तो फौरन आया, लेकिन फौरन जो ये चीज़ जहन में आई कि इस वक्त इसके ऊपर एतराज़ करना और इसके मालिक से शिकायत करना या इजहार नारजायती करना मुमकिन है कि यह इसका पहला दिन हो इसके फाके के ख़त्म होने का, कि इसने इस पेशे को अपनाया। अगर आज हमने शिकायत की, सुबह से 10 आदमी पहले शिकायत कर चुके, 11वें हम हो गए, सुबह से मालिक को वैसे ही गुस्सा है कि सही तुम रोटी नहीं पका सकते, पता चला हमारी शिकायत के बाद इसको निकाल दिया गया, कल से फाके शुरू हो गए। वहां भी हमने सोचा कि चलो वैसे 10 मिनट में मिलती, ये भी तो मुमकिन है कि आज लाइन होती, उस दिन लाइन नहीं थी, तफाक से हम ही सबसे पहले थे, और कितनी देर लगी जैसे कि 5 आदमियों के बाद होती है। लेकिन इंसान इन चीज़ों को रियलाइज करे कि थोड़ी देर में खड़ा हो जाता हूँ कि दरबदर ना हो जाए। इसी तरह एक जगह गए, कंप्यूटर पे खातून थी, कोई टिकट का मसला था, और अगर थोड़ा सा भी हम नाराजगी का इजहार करते तो मुश्किल हो सकती थी। एकदम से जो है पहले जाहिर है वो हुआ, लेकिन के देर क्यों कर रही हैं मोहतरमा, बाद में महसूस हुआ कि वो देख देख के एक दफा इधर हाथ मारा, फिर उसके बाद इधर कंप्यूटर पर हाथ मारा, फिर उसके बाद इधर मारा, यानी बेचारी काम सीख रही थी। पहले मरहले पे यही हुआ कि क्या है, क्यों इतनी देर लगा रही है, लेकिन जैसी तवज्जो हुई कि नहीं इसको शायद काम आता नहीं है, शायद पहला दूसरा दिन हो, पता नहीं कौन सा दिन हो, अगर हमने इस पर इजहार नाराजायती किया तो मुमकिन है कि इसको जॉब से हटा दिया जाए। ये चीजें सब जहन में रहे कि इंसान अपने जरिए से किसी की मुश्किल का सबब न बने। राजा महमूदाबाद का नाम तो सबने सुना होगा, लेकिन राजा महमूदाबाद वाकअन अहले बैत अलैहिस्सलाम के चाहने वालों में से और अहले बैत के बाग़ों में से वाकई एक फूल है। और कमाल यह है कि वो शख्स जहां इंग्लैंड में पढ़ने जाते थे गर्मियों की छुट्टियों में, नजफ भी जाते थे, वो शख्स जिसके पीछे गुनाहों की लाइन लगी हुई है, काम आसान है, और उस शख्स ने अपने आप को हमेशा हराम से बचाया। और बाज़ लोगों ने उनके जो करीबी थे वो बयान फरमाते हैं कि इंग्लैंड में भी बाज़ दफ़ा थे मौसूफ, कब ज़माने तालिबे इल्मी में, तो आशूर में क्या खा रहे हैं, रोटी और प्याज जैसा कि नखल हुआ है। ये चीज़ हम आप कर लें तो अलग चीज़ है। एक राजा, और राजा से मुराद ना समझें कोई फ़कत एक जिम्मेदार नहीं, राजा जिसकी पूरी स्टेट है, जिसके पूरे अपने पूरी फौज है, और पूरी एक जैसे एक छोटी सी मुमलिकत होती है, जैसे यहाँ की एक मुमलिकत समझ लें, इन मुमलिकतों से ज़्यादा अहम एक मुमलिकत को जो 50 साल पहले ख़त्म हो गई वो है। इन लोगों को हम लोग बहुत आराम से गुजर जाते हैं कि ये तो आम से लोग हैं, जबकि ये एक बहुत अहम चीज़ है कि इतने मकाम पे इंसान
फायज हो और गुनाहों से बच जाए। आज का दिन जो गुजरा, जो जनाब खतीजा से मंसूब था, आप भी मलीकतुल अरब थी। जनाब खतीजा के फजाइल कम नहीं हैं। बाज वो लोग जो दूसरी बाज खवातीन के अजवाज नबी के फजाइल बयान करते हैं, चलें पाबंदी नहीं है, लेकिन अगर ये देखा जाए कि फजाइल किसके ज्यादा हैं, तो जनाब खतीजा से ज्यादा किसी के फजाइल नहीं है। और जो सिफत देखी जाए वो जनाब खतीजा में पाई जाती थी। अगर किसी खातून की फजीलत यह है कि वो किसी की पहली बीवी हो, तो यह फजीलत जनाब खतीजा को हासिल थी। अगर उनकी उम्र ज्यादा थी, कि इत्तफाक से रिवायत हमारे यहां भी अहले सुन्नत के यहां भी है, और बाज दफा हम घबरा जाते हैं कि ये हजरत खतीजा की फजीलत की कमी का सबब है। नहीं, कमी का सबब नहीं है। कमाल यह है कि ज्यादा उम्र वाली खातून से रसूल अल्लाह इतना काने थे अशरफुल अंबिया कि उनकी मौजूदगी में दूसरी शादी भी नहीं की। कोई नक्स नहीं है। ये क्या कमाल था कि जो रसूल अल्लाह से अगर उम्र में बड़ी भी थी, इसके बावजूद रसूल अल्लाह ने उनकी मौजूदगी में शादी नहीं की। और क्या कमाल था कि उनके जाने के बाद रसूल अल्लाह गिरिया फरमाते थे। और अगर कमाल यह है किसी औरत का कि उसकी मौजूदगी में शौहर दूसरी शादी ना करे, तो यह फजीलत भी जनाब खदीजा को हासिल थी। और अगर कमाल यह है कि माल हो, तो कमाल जनाब खदीजा को हासिल था। और अगर कमाल यह है कि इल्मी तौर पे ज्यादा हो, तो जनाब खदीजा कतन मालूमात में और इल्म में आगे थी। अगर कमाल यह है कि पहले जो रसूल अल्लाह पे ईमान लाए, तो जनाब खदीजा खवातीन में सबसे पहले ईमान लाई। अगर कमाल यह है कि अपना सब कुछ लुटा दे, तो सबसे पहले अगर किसी ने कुछ लुटाया, और बल्कि सब कुछ लुटा दिया, तो वो जात थी हजरत खदीजा की। और अगर कमाल यह है कि औलाद हो, तो रसूल अल्लाह की नस्ल जो चली, गो के जनाब मारिया से भी फर्जंद हुए, एक फर्जंद हुए, लेकिन जो सूरा नाजिल हुआ और जिसे खैर कसीर कहा गया, वो अगर मुतवल्लिद हुई जात, तो वो हुई जनाब खतीजा से। और वो जात थी कि जिनके लिए सूरा नाजिल हुआ, यानी जनाब सैयदा की जात, वो जात थी कि इससे पहले कि आप दुनिया में तशरीफ लाएं, रसूल खुदा को हुक्म ये होता है कि जनाब खतीजा से जुदा हो जाएं, रातों को इबादत अंजाम दें, दिनों में रोजे रखें, और उसके बाद उन्हें यह मकाम हासिल हुआ कि अब मेराज पे जाएं, और मेराज पे जाके अगर खुदा की तरफ से कोई मेजबानी हुई, तो वो एक सेब के जरिए से हुई। और रिवायतों में बयान हुआ, हत्ता कुतुब अहले सुन्नत में, तफासीर अहले सुन्नत में जब तफसीर बयान की गई, सुभान अल्लज़ी असरा बि अब्दिही लैलन मिन अल मस्जिद अल हराम इला मस्जिद अल अक्सा, दुर्रे मंसूर में भी बयान हुआ कि हजरत फातिमा की खिलकत की इब्तिदा उस जन्नत के मेवे से हुई कि जो खुदावन तबारक व ताला ने मेराज के सफर में रसूल अल्लाह को पेश किया था। लेकिन रसूल के जाते ही जो जुल्म का सिलसिला जनाब सैयदा पे शुरू हुआ, वो सैयदा कि जो अपनी मां की जुदाई बचपन में देख चुकी और बाप के सरहाने है और गिरिए में मसरूफ है, वो सैयदा के जिसके दर का एहतराम यह है कि जनाब सैयदा के आंसू रसूल अल्लाह के चेहरे पे गिरते हैं, रसूल अल्लाह पूछते हैं कैसा गिरिया है, कहा कोई निदा दे रहा है, मैं बार बार कहती हूं कि मेरे बाबा की तबीयत सही नहीं, बार बार वो पूछता है, कहा कि ये मलकुल मौत है सैयदा, ये तेरा एहतराम है कि मलकुल मौत भी तेरे घर में बगैर इजाजत के दाखिल नहीं हो सकता। लेकिन वो सैयदा के जिसके दरवाजे पे मलकुल मौत भी दस्तक दे, रसूल अल्लाह आके सलाम करें, अस्सलामु अलैकुम या अहलल बैत नबुव्वा, रसूल अल्लाह के जाते ही उस दरवाजे की तौहीन होती है। फातिमा के ऊपर इससे बढ़ के क्या मुसीबत हो कि बाप जैसी नेमत छिन गई, और इस आलम में बाप रुखसत हो रहा है कि बाप के सर पे पट्टी है, मौला अली और इब्ने अब्बास के कंधे पे हाथ है, और पांव जमीन पे खत खींच रहे हैं,
और मस्जिद में जा रहे हैं नमाज पढ़ाने के लिए, कहीं ऐसा ना हो कि मेरे बाद उम्मत गुमराह हो जाए। यह रसूल अल्लाह की कम मजलूमियत नहीं है। और यह मजलूमियत के जनाब सैयदा ने अपने बाबा को इस आलम में देखा कि बाप के ऊपर जहर के असरात हैं। जनाब सैयदा ने गिरिया शुरू किया, रसूल अल्लाह ने एक बशारत दी। जनाब सैयदा ने तबस्सुम फरमाया, पूछने वाले ने पूछा कि क्या कहा था रसूल अल्लाह ने आपके कान में, तो जनाब सैयदा ने जवाब दिया कि मुझे मेरे बाबा ने बशारत दी थी कि ऐ फातिमा, अहले बैत में से सबसे पहले अगर कोई मुझसे मिलेगा तो वो तुम होगी, लिहाजा मेरा गिरिया थम गया। अरे मुझे यकीन था कि मैं अपने बाप से जल्द ही मिलूंगी, लेकिन जनाब सैयदा इस मजलूमियत के आलम में मिली कि 18 साल की सैयदा की कमर झुक चुकी थी, पसलियां टूट चुकी थी। अरे इस आलम में मिली कि एक हाथ असा पे था तो दूसरा हाथ पसलियों पे था। या अल्लाह तुझे वास्ता है जनाब खदीजा की कुर्बानियों का, या अल्लाह तुझे वास्ता है जनाब सैयदा की मजलूमियत का, हमारे गुनाहों को माफ फरमा। या अल्लाह परचम इस्लाम को सर बुलंद फरमा, परचम कुफ्र और निफाक को सर नगू फरमा, हमारे दुश्मनों को आपस में मशगूल फरमा, हमारे दुश्मनों की साजिशों को उनकी जानब पलटा दे, तमाम मकामात मुकद्दसा की हिफाजत फरमा, तमाम उलमाए कराम, तमाम मराजोजाम, तमाम मोमिन मोमनात, तमाम खिदमत गुजारान मिल्लत जाफरिया मखसूसन मोमिन इराक की हिफाजत फरमा, और जितने भी मोमिन इंडिया पाकिस्तान अफगानिस्तान और जहाँ जहाँ परेशान है मखसूसन जलजले की वजह से, उनकी मुश्किलात को हल फरमा। या अल्लाह हमें अपनी अपने रसूल अपनी हुज्जतों मखसूसन इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की मार्फत और इताअत की तौफीक अता फरमा, इमाम के ज़हूर में ताजील फरमा, हम सबको उनके असहाब और अंसार में शामिल फरमा।